तो दोस्तों आज से हमने अपना नया बिजनेस स्टार्ट किया है, चीजों को अनबॉक्स करना। यहाँ हमारे यहाँ तरह तरह के लोग आते हैं, तरह तरह की चीजें लेके उसे खुलवाने। उसके अंदर क्या है हमको इससे घंटा फर्क नहीं पड़ता, हमको कमाने अपने 2 पैसे। और वैसे भी आजकल चीजों की अनबॉक्सिंग करना बहुत ट्रेंडिंग है। आज देखते हैं हमारे नए कस्टमर, पहले कस्टमर हमारे लिए क्या लाए हैं। आइए चलिए खोलते हैं। तो ये है हमारे पहले कस्टमर। आप देख ही सकते हैं इनकी शक्ल ही गरीबों जैसी लग रही है और इनका सपना रहा था आईफोन लेने का। लेकिन आईफोन अब जैसा कि देख सकते हैं इनकी शक्ल से ही लग रहा है इनकी औकात से बाहर है। तो इन्होंने लिया है Xiaomi का Mi K20 Pro। तो आप हमारे दर्शकों से कुछ कहना चाहेंगे इस फोन को लेके? अरे भाई साहब जरा आप कैमरे में तो देखिए। नमस्ते दर्शकों से मैं बस यही कहना चाहूंगा कि इस गरीब आदमी का ये पहला फोन है। ये मेरे लिए एक नई नवेली दुल्हन की तरह है। जैसे यहाँ दर्शक बैठे हुए हैं, उनकी शादियां होंगी, उन्होंने वेडिंग एल्बम्स बनाई होंगी, मैं इस फोन की एक एल्बम बनाना चाहता हूँ अपनी याद के लिए। मैंने कई वीडियो देखी है महान अंकुर पाठक जी की, वो अनबॉक्सिंग की बहुत अच्छी वीडियो बनाती है, बट मैं उन्हें अफोर्ड नहीं कर सकता था। तो मैं अर्जुन नगर की इन गलियों में ढूंढता हुआ इन भाई साहब को मिलने आया हूँ ताकि ये मेरे लिए एक अनबॉक्सिंग की सस्ती सी वीडियो बना के दे दे। तो आप देख ही सकते हैं कैसी इनकी बातों से गरीबियत झलक रही है। तो इनको साइड में रखते और इनसे फोन लेते हुए इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। आइए शुरू करते हैं। तो यहां हम स्टार्ट करते हैं फोन अनबॉक्सिंग करने से। तो मेरे कुछ भाई बहन इसको खोलने के लिए चाकू छुरी पता नहीं किस किस चीज का इस्तेमाल करते हैं, और कुछ हमारे साइंस के स्टूडेंट इसको खोलने के लिए रॉकेट साइंस भी इस्तेमाल करते हैं। तो मैं उन सब से ये कहना चाहूंगा इसमें कोई चाकू छुरी नहीं लगता, ना कोई इसमें रॉकेट साइंस लगती है। ये बड़ी आराम से खुल जाता है, बस आपको इसको उठा के यूं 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 करना है तो ये खुल जाएगा। देख सकते हैं कितनी राम से खुल गया। इतनी राम से आप मक्खन पे ब्रेड नहीं लगा सकते, आप ब्रेड में मक्खन नहीं लगा सकते जितनी आसानी से ये खुले। तो अब आगे हम बात करते हैं। जैसे ही आपका फोन का बॉक्स खुल जाए आपको ऐसे टंटे करने हैं इस फोन को देख के कि इससे धाकड़ फोन तो मार्केट में इससे पहले कभी आया ही नहीं, और ऐसे उछल के दिखाने की ये आईफोन, वन प्लस सबको ही फाड़ के रख देगा। ठीक है। और जो मेरे सिंगल भाई बहन है वो इसको ऐसे भी ले सकते हैं नई नवेली दुल्हन की तरह, क्योंकि जो सिंगल है उनके लिए तो ये दुल्हन से कम है ही नहीं। तो अभी रखते हैं फोन को साइड में और देखते हैं क्या मिला है बॉक्स के अंदर। तो यहां आप देख सकते हैं ये कवर। तो इस कवर को देखते हुए मैं आपको यही कहना चाहूंगा कि इस भाग दौड़ बड़ी जिंदगी में आप राशन वाले की दुकान पे 1 महीने का राशन लेने जाते हो, वो एक साबुन के टिके फ्री नहीं देता, लेकिन इस फोन के साथ मिल रहा है आपको ये प्रीमियम क्वालिटी का कवर फ्री। इस बात को ध्यान दे, प्रीमियम क्वालिटी का कवर फ्री। और बाकी इसके साथ मिल रही है कुछ यूजर गाइड। देखते हैं यूजर गाइड में इस कवर के बारे में क्या दिया गया। तो देखा जाए तो यूजर गाइड में दिया गया है कि ये बहुत हार्ड केस कवर है, ये पॉलीटेफ्लॉन सिलिकॉन मिक्स करके बना है। तो जी हाँ, ये बना हुआ है पॉलीटेफ्लॉन और सिलिकॉन मिक्स करके। अब पॉलीटेफ्लॉन और सिलिकॉन को लेकर मैं आपको एक ही बात कहना चाहूंगा, जिस चीज के बारे में हमें खुद घंटा ज्ञान नहीं है आपको हम क्या ही बताएं। बाकी चबाने से ये मेरे को प्लास्टिक का ही लग रहा है। तो आप देख सकते हैं इस बॉक्स के साथ मिलता है एक हाई एम्पियर रेटिंग का चार्जर आपको फ्री, एंड साथ में मिलती है एक डाटा केबल। तो जी हाँ मेरे दर्शकों, मैं आपसे यही कहना चाहूंगा किसी लड़की ने आपका इतना लंबा चूतिया नहीं काटा होगा जितनी लंबी ये डाटा केबल है। और पता नहीं सारी कंपनियों को क्या मौत पड़ गई है जो इन्होंने ईयरफोन देना बंद कर दिया। उसी तरह इस डब्बे में भी ईयरफोन नहीं दिए गए। और साथ में मिलता है आपको ये सिम इजेक्टर टूल। जी हाँ मेरे भाई बहनों, ये सिम इंजेक्टर टूल आपको किसी भी नॉर्मल शॉप से 10-20 रुपए का मिल जाएगा। और यहाँ मेरे को याद आती है अपने गवर्नमेंट स्कूल के उन हरामी दोस्तों की जो अपने बेस्ट फ्रेंड के डेस्क पे बैठने से पहले यू पेन रख देते थे ताकि उनका दोस्त बैठे और उछल जाए। तो उन हरामियों से मैं बस यही कहना चाहूंगा कि अगर आप इस बार अगर आपका फ्रेंड बैठे तो आप उसके नीचे ये रख दीजिए, वो जैसे बैठेगा उछल जाएगा, और ये खो जाए तो गम नहीं और घुस जाए तो कम नहीं। अब इस सिम इजेक्टर टूल को रखते साइड में। अब आते हैं हम अपनी मेन चीज इस फोन पे। तो जी हाँ भाई बहनों, आप देख सकते हैं जैसे कि हमारे समाज में कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनके चरित्र पे दाग होते हैं, वैसे कुछ दाग जैसे टेक्सचर इसके बैक पैनल पे भी दिया गया है। लेकिन किसी महापुरुष ने कहा है दाग अच्छे है, तो हाँ मेरे भाई बहनों ये वही दाग है। और कुछ मेरे गवर्नमेंट स्कूल के भाई बहन पेन का सिक्का निकाल के उसके सिक्के से यूं यूं करके पेपर पे टेक्सचर बनाते थे। तो दोस्तों मैं कहना चाहूंगा ये वही टेक्सचर है। हाँ बस चीजें एडवांस हो गई है और फुद्दू बनाने के तरीके भी। तो आइए अब हम इसकी पन्नी उतार के देखते हैं इसके कुछ बॉडी के फीचर। ओ भाई देख
सकते हैं आप कितनी प्रीमियम क्वालिटी का फोन लग रहा है। तो जी हाँ, जैसे कि कंपनी वालों ने कहा है, इसके पीछे दी गई है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन। तो ये प्रोटेक्शन इसलिए दी गई है ताकि आपका फोन एक्सटर्नल डैमेज या गिरने या टूटने से बच सके। तो इस टूटने से बचने को लेके मैं एक ही बात कहना चाहूंगा कि दिल टूटने पे उतना दुख नहीं होता जितना दुख फोन टूटने पे होता है। और बाकी ये आपका कटना हो या आपका फोन टूटना हो, वो होके ही रहेगा। प्रोटेक्शन एंड प्रिकॉशन दोनों ही जगह काम नहीं आते। तो जी हाँ दोस्तों, हम इसके कैमरे की बात कर लेते हैं। तो आप जैसे कि देख सकते हैं, इसका कैमरा कैसे हुश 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 करके बाहर आ रहा है और हुश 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 करके अंदर जा रहा है। जी आप दोबारा से देख सकते हैं इसका कैमरा कैसे बाहर आता है और कैसे अंदर जाता है। तो इसके कैमरे को देखते हुए मैं आपसे यही बात कहना चाहूंगा, जो मेरे भाई बंधु बिना टिकट रेल या बस पे सफर करते हैं, इतनी जल्दी आपको आपका टीटी पकड़ के बाहर निकाल सकता होगा जितनी जल्दी इसका कैमरा बाहर आता है। तो आइए चलिए इसी कैमरे के बाहर निकलने के तरीके से इससे ली जाए एक सेल्फी। इसकी बैड का डीएसएलआर मारूं। सॉरी गाइस, मैं थोड़ा फ्लो में कैरेक्टर से बाहर चला गया था, लेकिन आप देख सकते हैं इससे क्या प्रीमियम क्वालिटी की पिक आई है। मैं जनरली इतना गोरा हूं नहीं जितना इसमें दिख रहा हूं। और वैसे भी बेंचो कैमरा अच्छी फोटो क्यों नहीं लेगा। कैमरा देखिए खुद बाहर आ रहा है फोटो लेने के लिए। तो देख सकते हैं कैमरा जब खुद बाहर आ रहा है फोटो लेने के लिए, तो फोटो तो अच्छी आएगी। तो इस फोटो को देखते हुए मैं गाइस आपसे यही कहना चाहूंगा, जो मेरे भाई बंधुओं की शक्ल आधार कार्ड की फोटो से मैच करती है, वो बिल्कुल परेशान ना है। वो इस फोन से फोटो लेके अपने जीवन में आनंद ला सकते हैं। लेकिन अगर आपकी पर्सनैलिटी है या मेंटालिटी है टॉल डार्क हैंडसम वाली, तो यहां आपका कट सकता है। और रही बात टॉल डार्क हैंडसम की, ये तीनों चीजें एक बंदे में होना उतना ही मुश्किल है जितना की मुश्किल है राहुल गांधी का इलेक्शन जीतना। और बात करते हैं इसकी इंटरनल स्टोरेज, या आप कह सकते हैं हार्ड डिस्क, या आप कह सकते हैं इसकी मेमोरी। तो कंपनी कहती है इस फोन में दी गई है 256 GB इंटरनल मेमोरी। तो जी आप सही सुन सकते हैं, 256 GB एक बहुत ही लार्ज अमाउंट ऑफ मेमोरी होता है। लेकिन जो मेरे भाई बंधु हरामी दोस्त रखते हैं उस टाइप की मूवी का शौक, तो जी हाँ दोस्तों, ये मेमोरी भी कम पड़ने वाली है उन जैसे दोस्तों के लिए। तो जी हाँ मेरे दोस्तों, आपने इसमें एक चीज नोटिस नहीं की गई होगी, इसमें दिया गया है 3.5 mm का जैक। हाँ जी आप देख सकते हैं इसमें दिया गया 3.5 mm का जैक। इस जैक को देख के मेरे को इतना गुस्सा आता है कि ये साले ईयरफोन तो देते नहीं लेकिन ये जैक दे देते हैं। तो इस जैक को देखते हुए मेरे को एक और चीज ये और याद आ रही है कि 2016 पे MI का एक फोन आया था A2। तो उसमें इन्होंने 3.5 mm का जैक हटा दिया था और उसकी जगह चार्जर में लगाने वाला कनेक्टर दे दिया था, और उसी पे हम अपनी ईयरफोन लगा सकते थे। और तब इन्होंने हमको ये डेफिनेशन दी थी कि टेक्नोलॉजी एडवांस हो गई है। और इस चीज को लेके इन्होंने अपने उस प्रोडक्ट पे कुछ पैसे भी बढ़ा दिए थे। और अब इन्होंने दोबारा से इस फोन में 3.5 mm का जैक दे दिया, जिसकी वजह से इसके दोबारा से पैसे बढ़े हैं। और अब कंपनी कहती है कि टेक्नोलॉजी रीडिफाइन हो गई है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे बस यही कहना चाहूंगा कि देश एक और चूतिया काटने के तरीके नहीं। तो आइए अब बात करते हैं इसके प्राइस की और इसके वेरिएंट की। तो जी हाँ, ये दोस्तों 256 GB वाला वेरिएंट है जो मार्केट पे अप्रोक्स 28,000 में अवेलेबल है। और हाँ, मैं इसके साथ ये भी बात कहना चाहूंगा कि लोग पहले Xiaomi को गरीबों का आईफोन कहते थे, लेकिन अब रेट के मामले में ये आईफोन से ज्यादा पीछे नहीं है। लेकिन ये इतना भी महंगा नहीं है कि आपको अपने किसी यार दोस्त की किडनी बेचनी पड़े। और हाँ, मैं यहाँ पे अपने उन भाई बंधुओं की बात करना चाहूंगा जो दारूबाजी और बंदीबाजी का शौक एक साथ रखते हैं। मैं उनसे कहना चाहूंगा अगर वो 2-3 महीने के लिए एक चीज छोड़ दे तो वो ये क्या, वो आईफोन भी ले लेंगे और उनके लिए एकदम वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। तो आप देख सकते हैं इस बॉक्स पे आपको मिल रहा है एक सुपर चार्ज, नहीं काट निकल मिलेगा। आप देख सकते हैं ये प्रोडक्ट था MI का, यानी कि मेरा आईफोन। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए, और हम आगे ऐसी ही वीडियो बनाते रहे, ऐसे ही कस्टमर हमारे पास आते रहे और हम आपको हंसाते रहे।